हेलो दोस्तों, वेलकम बैक ऑन माय चैनल। जो आज का प्रैंक है आपने थंबनेल में देख लिया होगा, टाइटल आपने देख लिया होगा इसमें क्या है। तो आज का प्रैंक है नेक क्रैकिंग प्रैंक। तो ये प्रैंक कैसे होने वाला है उसका मेन आइडिया है जो इससे आएगा, ये है मैक्रोनी पास्ता। और गर्दन कैसे टूटेगी मैं तो दिखाता हूँ आपको। तो ये ऐसे करता है। और क्या होगा उसके बाद मैं सोनी के साथ क्या करने वाला हूँ कि वो मेरी गर्दन तोड़े या उस पर मैं इल्ज़ाम लगाऊँ गर्दन तोड़ने का। तो आप वीडियो में ही देख लीजिए। तो लास्ट से ज़रूर बने रहेगा वीडियो, बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत बढ़िया वीडियो होने वाला है आज का प्रैंक बहुत इंटरेस्टिंग होगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं कैमरा लगाता हूँ, सेट करता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ वीडियो के लास्ट में। A few moments later. सोनी, ओ सोनी, सुन रही हो? क्या है? अरे अंदर आओ। अरे आ जाओ। अरे क्या है? और ले करती 1 घंटे में आती, 10 घंटे और में। काम नहीं, मेरे पास रहने दो। हो गया। अरे सुन तो क्या है? सुन। अरे यार मेरी गर्दन में ना दर्द हो रही। चल झूठा। थोड़ा मुंह कर दे यार, लगा दे कुछ, मालिश कर दे थोड़ी यार क्यों गर्दन में दर्द कैसे हो गई? अरे यार टीवी देख रहा हूँ, पता नहीं दर्द होने लग गई टीवी देख के तो गर्दन किसने में। कहा भैया सुबह से टीवी देखो? छुट्टी है तो मतलब ये थोड़ा अरे कि लगा। सुबह से टीवी देखते रहो, कुछ काम भी कर लिया करो कभी। लगा दे यार कुछ, मालिश कर दे, कोई मुंह लगा दे। हटो फिर, आगे हटो। इतना टीवी तो देखते हो फिर? जब गर्दन दर्द हो जाती है तो जरूरी है देखना। अरे जरूरी न्यूज आ रही थी, पहले मैं मूवी देख रहा था। न्यूज जरूरी है, ये गर्दन जरूरी नहीं है तुम्हारी। अरे यार थोड़ा देखना पड़ता है, इम्पोर्टेंट न्यूज आ रही थी बहुत जरूरी। न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट हो गई तो मान ले। अरे कंधे कहाँ दबा रही है, कंधा दबा रही है तू, गर्दन दबा रही है। मैं गर्दन से कह रहा हूँ तुझसे, यहाँ मालिश कर दे, कुछ ऐसे लगा दे, कुछ बढ़िया सा कुछ कर दे। मूव लगाओ। तो नहीं पट्टी लगा दे। मुंह नहीं कैसे लगाए। बातें करते हो यार तुम? लगा दे। पूछ रही हूँ मैं कि मूव लगाऊं या बाम लगाऊं? बाम रखा है यहीं पर। बाम लगा दे, चल बाम ही लगा दे, कुछ तो लगा दे। तो बाम तो यहीं पर ही रखा है। सब कम बोला करो, हैं? कम बोलना सेहत के लिए अच्छा होता है कहते हैं। अरे क्या क्या मत कर, चुपचाप मुझे न्यूज देखने दे यार तू। न्यूज देख रहे, न्यूज बड़ी भारी हो रही है तुम्हारी न्यूज से। गर्दन का दर्द हो रहा है कह रहे हैं, और टीवी देखना बंद नहीं हो रहा है तुम्हारा। बीवी की ना सुन लेनी चाहिए कभी कभी। बीवी की ना सुनने का हाल होता है ये। अरे कच मत वैसे कर यार। बोल रही हूँ कि टीवी बंद कर दो। लेकिन सुनाई नहीं दे रहा है। टीवी देखना अभी भी जरूरी है। मजे हैं तुम्हारे, टीवी भी देखो और मसाज भी करवाओ। तुम ही हो रहे हो यहाँ के राजा। अरे चुप कर यार। चुप कर। भारतीय नारी का भाई एक ही काम है, कसम से, कितनी भी पढ़ी लिखी हो, कितनी भी बढ़िया पोस्ट में हो, बस एक बार मुंह चल गया तो फिर शांत नहीं होना है। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है ये। कच बच ही करना है दिन भर। और अभी कौन बोल रहा है? अभी तो मैं बोल रहा हूँ। अच्छा तो तुम बोल रहे हो तो कुछ नहीं। चल कर दे मालिश चुपचाप। अपनी गलती नहीं दिखाई देती है और बीवियों की गलती बहुत दिखाई देती है। ये भारतीय पुरुष तो बहुत अच्छे हैं, महान आदमी है। बस कचर बचर दबा दो इसको, दबा दो। मालिश कर दे ढंग से। गुस्सा निकाल दो। निकलता है तो दबा देती हूँ। चल हट यार, क्या कर रही है तू? ये कर दिया गर्दन, तेल लगी, हाँ हो गया। अब एक काम करते बस, तू लास्ट में ऐसे ऐसे होता है ना जो। मैं यहाँ खाली बैठी हूँ। चलो इधर मेरी सुनता है, ऐसे करके मेरी गर्दन ऐसे हाथ रख, ऐसे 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 ऐसे। ये मुझे नहीं आता ये सब करना। तो गड़बड़ हो गई तो? ना कुछ नहीं होगा, तू कर, मैं कह रहा हूँ ऐसे और कर। गड़बड़ हो गई तो कुछ मेरे को आता नहीं है करना। चल मैं बता रहा हूँ ना, ऐसे कर, आराम से ऐसे कर, बढ़िया हो जाएगा, फर्स्ट क्लास। ऐसे? अबे क्या पागल औरत, क्या कर रही है? क्या? कान पे जोर दे तुमने रही तो है। कहा ऐसे। अरे कान पे दर्द होता है, ऐसे मत कर, ऐसे हाथ लगा, ये ऐसे लगा, ऐसे चेहरे पे लगा, देख ले पहले, ये लगा, ऐसे कर, ये ऐसे ऐसे कर दे बढ़िया तरीके से, आराम मिल जाएगा। कान में कर रही है, कान दबा रही है बेटा। हाँ चश्मा मत तोड़ देना मेरा मालिश के चक्कर में, कान में हाथ में लगा, कान। अब ठीक है? हाँ अब सही है। चश्मा हटाओ फिर। चश्मा हटा दो, ले फिर। हाँ बढ़िया तरीके से कर दे। हिल क्यों रहे हो? एक जगह बैठो ना। ये क्या हुआ? ये क्या हुआ? हैं? ये क्या हुआ? नहीं क्या? मैंने कहा था ना तुमसे कि मुझे नहीं आता ये सब करना। पागल औरत, तोड़ दी मेरी गर्दन। अरे मैं तुमसे कहा था मुझे नहीं
तू टीवी देखूंगा, देख ले तू। तेरी माँ ने तो गर्दन तोड़ दी मेरी। ठीक है, हिलाओ हिलाओ, थोड़ा ठीक हो जाएगी। हिलाओ हिलाओ, थोड़ा हिलाओ। ओए ओए पागल, हाथ मत लगा। यार क्या हो गया? मैंने तुमसे कहा था ना कि मुझसे मत करवाओ, मुझे नहीं आता है। मेरी गर्दन तोड़ दी। मुझे चला रही हूँ, मुझे चला रही है। मुझे क्यों मार रहे हो? तेरा बेटा अलग मार रहा है मुझे। बेटा बैठ तू बैठ जा। मुझे तो मेरी चला गलती, रही है। मैं तुम्हें कहा था ना कि मुझे नहीं आता है, गड़बड़ ना हो जाए कुछ। अरे यार मैं तोड़ना छोड़ना चाहती थी, जैसा तुमने कहा मैंने वैसे ही घुमाया। जो मैं तुमसे कहा था मुझे नहीं आता है। रुक जाओ, मैं ठीक करती हूँ। रुक जाओ, रुक जाओ, मैं ठीक करती हूँ। ओ पागल हट, ओ पागल हट। ओए ओए गर्दन में तू हट जा, तू दूर हो जा मुझसे। अरे यार मैं देखती तो दो मुझे। अरे यार देखो, तुम एक बार हिला के कोशिश करो, क्या पता कोई नस हिल गई और सही हो जाएगी। देखो तो हिलाओ हिलाओ। अरे हट जा तू यार। हिलाओ तो सही। एक बार रुको, मैं यहाँ से देखती हूँ। रुको। अरे यार रुको तो मुझे वो देखने दो। अरे अरे पागल, गर्दन टूट गई। अब तो वजन हटा दे अपना कंधे में, कंधा में तोड़ देगी अब। बड़ा हरामी हो बेटा। गर्दन तोड़ दी मेरी तूने। मुझे देखने दो ना, मुझे करने दो। रुक जाओ, तुम मुझे थोड़ा सा करने दो। रुको। ओए और कर दी, और तोड़ दी तूने। अरे यार सच्ची में मुझे करने तो दो थोड़ा सा। कदम तोड़ दी मेरी तूने, पागल औरत। अब मैं ऐसी रहूंगा क्या? तुम ऐसे क्यों बोल रहे हो? मैं ठीक कर दूंगी ना। देखो हाथ में लगा, तू बहुत दर्द हो रहा है। अरे रुको तो सही यार। ओए तो सही नहीं कर रही, और खराब कर दी तूने। यार सुनो, तुम्हारी गलती है, मेरी गलती नहीं है इसमें। तुमने मुझसे कहा था ऐसे पकड़ के ऐसे कर देना, मैंने ऐसे ही करा जैसा तुमने कहा था। मैंने अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं करा, इसमें मेरी गलती नहीं है। लग कैसे रहे हो तुम टेढ़ी गर्दन में? भगवान, अब मैं कैसे देखूंगा बाइक में चलाते हुए लड़कियों को? ऐसे मेरी लड़कियां देखने की पड़ी है, गर्दन की देखना, तोड़ दूंगी गर्दन को पूरा। कैसे देखूंगा मैं लड़कियों को बाइक चलाते समय? अब मेरी गर्दन की ऐसी हालत कर दी तुमने। तुम्हारी क्या आदमी है, तू ऐसी गर्दन टूटने में पड़ी है, टेढ़ी गर्दन हो गई है, हालत ऐसी हो रही है। लड़कियां देखने की कैसे देखूंगा हो रही है अभी भी। कैसे देखूंगा मैं टीवी? अरे टीवी आंखों से देखी जाती है, गर्दन से नहीं। ऐसे देखोगे, ऐसे जैसे अभी देख रहे हो। ऐसे देखूंगा मैं टीवी? तो क्या होगा, ऐसे देखूंगा। दिन भर ऐसे घूमूंगा मैं। बाहर जाना है, ऐसे जाऊंगा मैं। अरे यार डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा यार, ज्यादा ही दर्द हो रहा लग रहा है मुझे। दिखाओ तो सही यार। ओए इधर से क्या देख देख तो रही हूँ मैं, दिखाओ। इधर से क्या देख रही है तू? इधर से सहला दे, थोड़ा सही हो जाएगा। पढ़ाऊंगी ना बेट। ऊपर से इसने मुझे अलग मार रखा है, एक गर्दन तूने तोड़ दी, बेटा अलग मार रहा है। इधर से सहला दे थोड़ा, क्या पता सही हो जाए। ये लो। अरे यार मुझे देखने तो दो इधर, अभी 1 मिनट रुको जरा। सब्जी लेने जाऊंगा, आंटियां देखेगी सुंदर सुंदर, क्या सोचेगी लल्लू जैसी गर्दन कैसे हो गई टेढ़ी। सब्जी लेने जाऊंगा, ये मार के ये गर्दन पे तोड़ देती हूँ। गर्दन की ऐसी हो गई है, वो नहीं है। सब्जी लेने जाऊंगा, आंटियां देखेंगी। क्या सोचेगी मेरी बार में सुंदर सुंदर आंटियां? तुझे जलन हो रही ना बहुत? जलन की गर्दन का नहीं, तोड़ दूंगी इस गर्दन को, इसको। हे भगवान, क्या हो गया ये गर्दन मेरी? देखने दो मेरे को, तुम डॉक्टर के पास चलो। तुम ज्यादा ही, मुझे लग रहा है ज्यादा ही हो गया यार। डॉक्टर के पास चलो। चलो यार, चलो डॉक्टर के पास चलेंगे यार। चलो चलो, तुम्हारी तबीयत तुम्हारे ज्यादा ही लग रहा है, मुझे टेढ़ा हो गया है तुम्हारा। चलो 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 यार, वो पहना था ना गर्दन में, वो पट्टा वाला, वो पहना देगा यार, कुछ तो होगा यार। चलो यार चलो। छी यार, तुम तो बिल्कुल ही टेढ़े पड़ गए। बात तो सही है। अरे यार तुम कैसे लग रहे हो, बिल्कुल तुम तो टेढ़े हो गए हो। छी। एक बार शीशे में देख के आता हूँ। अरे यार मेरे को क्यों मार रहे हो? मैंने क्या किया? कैसी कर दी तुमने मेरी गर्दन यार? ये ऐसी रहूंगा मैं? मैंने कुछ नहीं कहा, मेरे को मत कहना। तुम्ही ने मुझसे कहा था सोनी ऐसे करो, ऐसे कर दो, ऐसे कर दो। मैंने तुमसे कहा था कि मुझे नहीं आता है। अब मैं सेल्फी कैसे खिंचाऊंगा? ऐसे खिंचाऊंगा ऐसी गर्दन में? बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा साथ। ये ऐसी रहेगी मेरी सेल्फी? रोज सेल्फी खिंचाता हूँ तो मैं ऐसे रहूंगा मैं? बताओ तो क्या ऐसी रहो, मैं क्या करूँगा? हे भगवान, मैं अच्छा खासा दिखने वाला लड़का अब कैसे दिखूंगा मैं? ये टेढ़ी गर्दन लेके बस ऐसे ही जाऊंगा मैं कंपनी रोज। तुम्हारी गलती से हुआ, ये मेरी गलती नहीं है। डॉक्टर के पास चलो तुम। भगवान,
यार मेरी गलती नहीं है यार, तुम्हारी वजह से हुआ, ये मेरे कुछ नहीं है यार। अब मैं खाना कैसे खाऊंगा? ऐसे ऐसे खाऊंगा खाना रोज? ये ऐसे यार करके तुम ऐसे क्यों बोल रहे हो? चलो डॉक्टर के पास चलते हैं ना कोल्ड यार। ड्रिंक कैसे पीऊंगा? ऐसे ऐसे पोता लगाऊंगा? आइसक्रीम खाता हूँ मैं, अच्छी खाती, गर्दन सीधी रखता था। हे भगवान, हे भगवान। अरे यार तुम मेरे ऊपर क्यों बैठ रहे हो यार? अरे यार तुझे अपनी पड़ी है, कुछ लगा दे, गरम गरम कर यार दे। तुम चलो चलो डॉक्टर के पास चलते हैं यार, चलो चलो यार। डॉक्टर के पास चलने? हाँ चलो यार चलो। ऐसे यार सही मुझे जाएगा। बहुत डर लग रहा है यार, चलो डॉक्टर के पास। कुछ लगा दे, गरम गरम लगा दे कुछ यार, ऐसे सही हो जाए जिससे। गरम गरम क्या लगाऊं मैं यहाँ पे? कुछ कर दे, कुछ। गर्दन की हालत बुरी हो गई। लो मैं सहला देती हूँ यार, लो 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 यार मेरी गर्दन के पास आ जा जरा। लो यार लो लो। और करीब आ जा, सही हो जाएगी, क्या पता। अरे मेरे पास आने से सही कैसे होगी? इस टाइम पे ऐसी बातें याद आती है। पास आके सहला दे, लो गर्दन सही हो लो, जाएगी। सही हो जाएगी मेरे से करने से। थोड़ा पास आ जाओ, क्या पता हो जाए, गले लगा दे एक बार हल्का सा। लो लो लो। कैसा लगा मेरा मजाक? कैसे सही होगी ये गर्दन? कैसे सही होगी? कैसे सही होगी ये गर्दन? तुम मुझे तब से मेरे हाथ पे ठंडे करा दिए, बोल बोल के मैं सोचूं मेरी तरफ, मेरी वजह से तुम्हारी गर्दन टेढ़ी हो गई। आया मजा? कैसे सही हो गई ये? सच में तोड़ देगी क्या? बाप रे, नाटक। दोस्तों एक कैमरा लगा देख यहाँ पे, पहले सामने देख। कैमरा ले आओ उठा के, तरफ मैं ले आता हूँ। बड़ा मजा आया। तो दोस्तों कैसा लगा है प्रैंक? पर यार सच बताऊंगा, इस प्रैंक के चक्कर में ना सच में गर्दन इतनी देर तक ऐसे करनी पड़ी ना मुझे, सोनी गर्दन में दर्द हो रही है यार। अब सच में लग रहा है मुझे क्रैक हो गई। यार तुम कैसी कैसी कैसे चीजें लाते हो? पर- मैं पागल हो गई। मैंने कहा मेरी वजह पर से तुम्हारी गर्दन दर्द हो जो गई। भी करो तेरी हालत तो बुरी कर दी थी मैंने। मैं सच्ची में बोल रही हूँ, गलत दवा दी। हाँ, प्यारी समझ गई। आवाज आई कैसे थी ये तो मुझे बताओ। तुमने तो आवाज भी लाए थे। दिखाऊं क्या था ये देख, ये था ये मैक्रोनी। लगी ना आवाज गर्दन तोड़ने की? तो बहुत मजा आया दोस्तों इस प्रैंक में, बहुत परेशान किया मैंने इसे। तो कैसा लगा प्रैंक? तो बढ़िया था ना, तगड़ा जो ऐसे ही हो जाते हैं नेक ना, अच्छे क्रैकिंग लगते हैं प्रैंक। ऐसे ऐसे हाँ यार सच में अगर मैं ऐसा हो जाता कैसा लगता सोनी? बंदर जैसे लगते तो हैं तो, जाके। तो ऐसा फोटो कैसे खिंचाता, एक बार पगल में आओ, ये देखो ऐसे। तो मुझे भी ऐसे ही करना पड़ता था वजन फोटो खिंचाने के लिए, तो ना ऐसे खिंचाते। तो यार दोस्तों गर्दन बहुत दर्द हो गई, बहुत तगड़ा प्रैंक था ये, इतनी देर तक रहना। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो यार लाइक कर देना, बोल तो लाइक कर देना, लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे नए प्रैंक के साथ, नए मस्ती के साथ, एक बार फिर आऊँगा आपके सबके सामने। तो चलते तब तक, बाय। अच्छा लगा तो लाइक कर देना जरूर। हाँ।